हाँ जी दोस्तों देखो की लग रहा है तुहानू देख सकते हो जी इसकी स्किन ये है जी जैपनीज़ सिल्क मोथ। सो ये अपने फार्म हाउस से अज नवा जीव आप देखा जी। ये स्किन आ देख सकते हो तुसीं इदां आ जिहड़ा इहदा डैमेज होया होया जी। ये पर पता नहीं किवें टुटिया जी। अपनी दी स्किन देखो जी तुसीं कितनी प्यारी है जी। तो आप पता है नहीं सी आपां नूं जैपनीज़ सिल्क मोथ गूगल ते सर्च करके देखा जी। ये देखो इसकी खूबसूरती कितनी है जी। बहुत सोहना जीव है जी परमात्मा का। देखो जी हुण कितना टाइम इत्थे रुकदी है। ये शायद आप पौधे पुधे मंगाए सी, हो सकता यूपी तो मलियाबाद तो इन्हां दे विच आ गई होवे। आ देखो जी क्योंकि आप पहला कभी नहीं देखी जी। स्किन फिर दोबारा देखो जी वीडियो देख